मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो अभी मैं जा रही हूँ डॉक्टर दिखाने चेकअप के लिए, क्योंकि कल रात को तबीयत सर्दी की वजह से बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। क्योंकि अभी मेडिसिन नहीं लेने से बाद में सिचुएशन कुछ ज़्यादा भी हो सकता है, इसीलिए अभी से मेडिसिन खा के सिचुएशन को कंट्रोल कर लेना चाहिए। शायद आप लोगों को भी करना चाहिए। मैं खांसी की वजह से हम लोगों के साथ अच्छे से बात भी नहीं कर पा रही हूँ, बट इट्स ओके, कोई बात नहीं, कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। तो मैं ये वीडियो बहुत दिनों के बाद बना रही हूँ, बिकॉज़ इन दिनों में तबीयत इतना ज़्यादा ठीक भी नहीं था। तो फिर भी मैंने सोचा कि हाँ, बहुत दिनों से वीडियो नहीं बनाया, ब्लॉग शूट नहीं किया, क्यों ना आज किया जाए। जो भी हो दिखाते हैं, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, है कि नहीं? सो कीप वॉचिंग। हम लोग आज घर से जल्दी निकल गए बिना कुछ खाए, क्योंकि घर से वहाँ पहुँचने में हाफ़ एन आवर तो लगेगा ही मिनिमम। पता नहीं मैक्सिमम कितना लग सकता है, 10 to 20 मिनट्स एक्स्ट्रा लग सकता है। और ऊपर से डॉक्टर के विजिटिंग आवर्स भी 9 से लेकर 11 बजे तक है, तो उससे पहले तो एनी हाउ पहुँचना है, पहुँच के नाम लिखाना है। फाइनली आई हैव अराइव्ड। तो अभी मैं जल्दी से जाकर अपना नाम लिखती हूँ, क्योंकि अभी नाम नहीं लिखने से फिर से पीछे पड़ जाएंगे, आई मीन सीरियल लास्ट पड़ जाएंगे। तो इसे सीधे जाके ये वाला दरवाज़ा, वाइट कलर का दरवाज़ा देख रहे हो, तो यहाँ सुना है कि यहाँ डॉक्टर बैठते हैं, तो नाम भी यहीं पे लिखते हैं। जितना जल्दी घर से निकले थे उतना ही लेट से यहाँ पहुँचा, एज बिकॉज दिस इज़ माई फर्स्ट विजिट एट दिस प्लेस। ऑल्सो मैं डॉक्टर भी पहली बार यहाँ दिखा रही हूँ, सो आई वॉज क्वाइट कन्फ्यूज अबाउट द रूट। तो हम लोग गलत रास्ते पे चले गए थे। मेरा चेकअप भी हो गया और मैंने मेडिसिन भी खरीद लिया। नाउ इट्स टाइम टू गो होम। तो फ्रेंड्स, मुझे बहुत ज़ोर से भूख लग रहा है, बट मैं बाहर से कुछ भी नहीं खाऊंगी, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, खांसी हो रहा है। तो बाहर का कुछ भी ऑयली चीज़ खाने से सर्दी और बढ़ जाएगा, खांसी और बढ़ सकता है, इसलिए मैं घर जाकर ही खाऊंगी, बाहर में कुछ भी नहीं खाऊंगी। अभी घर पहुंच गई और ऊपर से बहुत ज़ोर से भूख लगा है, तो मैं अभी करूंगी लंच। और लंच में मैं खाऊंगी खिचड़ी एंड कुछ वेजिटेबल फ्राइज़। इसमें सीम और आलू की फ्राई है, विच इज़ माई फेवरेट वन, तो मैं यही खाऊंगी। यहाँ बैठ के खाना खाती हूँ। सर्दियों का मौसम चल रहा है अभी, थोड़ा धूप के अंदर ही खाना खाती हूँ बाहर।
मेरा तो खाना हो गया, अभी गुड्डी की बारी। गुड्डी भी सुबह से कुछ नहीं खाया। मैंने सोचा कि मैं गुड्डी को खाने खिला के जाऊंगी, बट जल्दबाजी में टाइम ही नहीं मिला, इसीलिए गुड्डी को सारे दिन भूखी रहना पड़ा। बट इट्स ओके, मैं अभी गुड्डी को दूध पिलाऊंगी। दूध पिलाने के बाद मैं खाना खिला दूंगी इसे। अभी बजा है शाम के 4:30। दोपहर को लंच के बाद मैं सो गई थी। थोड़ा बहुत रेस्ट किया। तो अभी मैं यहाँ से एक पॉट लेकर मैं यहाँ स्नैक प्लांट लगाऊंगी। मेरे पास एक स्नैक प्लांट बहुत दिनों से पड़ा हुआ था, लगाने का टाइम नहीं मिला मुझे। तो आज लगाती हूँ। ये देखिए इसका पत्ता, ये कितना ख़राब हो चुका है, बहुत दिनों से ऐसे पड़ा हुआ था। यह लगाने के बाद मैं इसमें पानी डाल दूँगी। वैसे भी स्नैक प्लांट को उतना कुछ चाहिए नहीं, ये आसानी से बच जाता है, जल्दी मरता नहीं है। थोड़ा बहुत पानी देने से हो जाएगा, ज़्यादा मेंटेनेंस करने का कोई ज़रूरत है नहीं इसका। और दूसरा ये वाला स्नैक प्लांट मेरा, ये देखिए। आफ्टरनून में लंच के बाद मैंने मेडिसिन लिया। उसके बाद थोड़ा बहुत रेस्ट किया। फिर भी अभी तबीयत उतना अच्छा नहीं लग रहा। मेडिसिन खाने के बाद भी उतना चेंजेस नहीं लग रहा है मुझे, इसीलिए मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत काम ही कर लेती हूँ। ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, जस्ट मैंने अपने पौधे पे पानी दिया। स्नैक प्लांट जो बहुत दिनों से भरा हुआ था मेरे पास, तो मैंने वो लगाया। नाउ माई बॉडी इज़ फीलिंग मच बेटर। आपको भी एक टिप्स मैं शेयर करती हूँ। आप कभी भी जब बीमार पड़े या तबीयत हेल्थ रिलेटेड कुछ भी इश्यूज़ हो, देन प्लीज़ डोंट ओनली डिपेंड ऑन मेडिसिन। आप थोड़ा बहुत एक्टिविटीज़ भी करना, उससे आपका माइंड और बॉडी दोनों अच्छा रहेगा। कैसा लगा मेरा वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताना। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा होगा। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। टिल देन बाय, टेक केयर।